हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको दिखाने वाले हैं ये कच्चा बेल पत्थर। जो कच्चा बेल पत्थर होता है वो बहुत ही कारगर होता है हमारे शरीर के लिए। लेकिन आप जो है अभी तक पका हुआ बेल पत्थर ही खाए होंगे। आपने जो है इसको भून कर कच्चा कभी नहीं खाया होगा। इसको कच्चे को लें और इसको भून लें। ये मैं गैस सिलेंडर पर इसको भून रहा हूँ। यदि आप जो है इसको चूल्हे में भूनेंगे, गुस्से की आंच में, जिसे उपले कहते हैं, उनको जला करके उसकी राख में भूनेंगे तो और भी ज़्यादा बढ़िया तरीके से ये अंदर तक जो है भुन जाएगा। और उसके बाद जो है ये जो काम करने वाला है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। वह बहुत ही अच्छा एक टॉनिक का काम करेगा ये आपके लिए। भुनने के बाद जो है, जैसे आपने पका हुआ इसका जूस, आप पके हुए का आपने जूस पिया होगा, लेकिन क्या आपको पता आप इसको कच्चे को भून कर खाएंगे तो आपके लिए यह क्या क्या काम करेगा। दोस्तों, इसके लिए हम आपको पूरी जानकारी देंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको प्राप्त हो सके। देख लीजिए दोस्तों, ये हम भून रहे हैं। इसको भूनने के पश्चात आपने जो है इसको मांस से इसका गुद्दा निकालना है और गुद्दा निकाल कर आप जो है ऐसे ही खाएँ। इसमें थोड़ा काला नमक लगाकर खाएं, क्योंकि हमारी हड्डियों के लिए जो कार्य करेगा। हमारी हड्डियां जो हैं, हमारे घुटने जो है कट कट बोलते हैं, हमारी हड्डियां कमज़ोर हो चुकी हैं, या जिनके बैक पेन होता है, दर्द के लिए यह एक रामबाण का काम करता है। बहुत ही बढ़िया, क्योंकि हमारे जो शरीर की हड्डियां कमज़ोर हो चुकी हैं उनको बहुत मजबूत बना देता है। जब इसका हम जूस पीते हैं तो जूस इसीलिए पीते हैं, एक तो टेस्टी लगता है, दूसरा इसके बहुत फ़ायदे होते हैं। लेकिन यदि आप इसको भून कर खाएं और थोड़ा काला नमक लगाएं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, यदि आपकी आंखों की रोशनी कम है तो उसके लिए भी यह एक टॉनिक का काम करता है। आपकी आंखों की रोशनी के लिए भी यह बहुत बढ़िया काम करेगा। यदि आप जो है हर रोज़ जो है एक बेल पत्थर भून कर खा लेते हैं, या आप इसको जो है पका हुआ खाएं, लेकिन भूनने के पश्चात जो है ये ज़्यादा कारगर साबित होता है। और यदि आपके अंगों में कोई कमज़ोरी आ गया, आपके अंग ढीले पड़ चुके हैं, तो ढीले पड़े अंगों को भी दोस्तों ये पूरी तरह से मजबूत कर देगा। यदि आपके जो है इसके बीजों को निकाल करके बीजों में सफ़ेद मूसली और साथ में धागे वाली मिसली बराबर मात्रा में मिलाएं और सुबह सुबह खाली पेट इसके जो है 1 चम्मच के साथ फक्की ले लें और दूध के साथ, तो आप देखेंगे आपके ढीले पड़े अंगों में एकदम जान आ जाएगी। दोस्तों, आपके अंग जो है नस नस खड़ी हो जाएगी और आपके शरीर के लिए हर तरीके से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आपके पेट में यदि अल्सर प्रॉब्लम है या क्या संबंधित कोई भी दिक्कत है, आपका लीवर कमज़ोर है, आपका जो है पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता है, तो उसके लिए भी यह पूरी तरीके से बढ़िया टॉनिक का काम करता है। लेकिन आप इसको यूज़ करेंगे यह तभी जो है आपको इसके लिए पता चलेगा, क्योंकि आपके जो है मजबूती से आपके जो शरीर के हर एक अंग जो है वो बहुत ज़्यादा मजबूत बना देगा ये। और यदि आपके जो है दांतों में प्रॉब्लम है, दांतों में इसके बीज को लीजिए, इसके बीज को लेकर आप जो है पीस लीजिए और उसको जो है फटकरी में मिला करके, फिटकरी होती है आपको पंसारी से आसानी से मिल जाएगी, वहाँ से लेकर के आप जो है उसको थोड़ा हल्के उंगली से जो है दांतों के मसाज कीजिए, जिससे आपके दांत जो है मजबूत हो जाएंगे और जो है आपके दांतों की समस्या भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आँखों की रोशनी भी बढ़ाता है, शरीर में शरीर के हर हिस्से में जान पैदा कर देगा। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।